Hello students, today we are going to start with our science part 2 lesson number 8, useful and harmful microbes. Before we start with the lesson, let's recall some things. What is meant by microbes? The answer is very simple. The tiny living things which are found all around us, which are very small to be seen by naked eyes. They are called as microbes. इतने छोटे होते हैं कि हम अपने naked eyes से देख नहीं सकते. हमें जिन्हें देखने के लिए compound microscope या microscope की ज़रूरत पड़ती है. Those living beings which are found all around us, हम उनको कहते हैं microbes. Second question, what are their characteristics? So there are many characteristics which we have already learned in our 8th standard, but few I have enlisted over here. They are microscopic, they are prokaryotic or eukaryotic, they may be single-celled or they may be multicellular. The third question, how did you observe microbes? The answer is very simple, with the help of microscope. So let's start with our first topic of this lesson, useful microorganism, lactobacilli. Let us first create or make a slide of lactobacilli. And how we are going to make it? You just have to smear a drop of fresh buttermilk on a glass slide, stain it with methylene blue, this is an indicator, and put a cover slip over it. Observe the smear under 10x objective of a compound microscope and then with the more powerful 60x objective. Whichever objective lens you are having, you can watch it under it. Did you notice the blue rod shaped organisms moving around? They are lactobacilli, a kind of bacteria. I have kept an image of lactobacilli next to you. You can see the rod-shaped structure, correct? They are minute and rectangular in shape. Lactobacilli are anaerobic. The meaning of the word anaerobic is they can produce energy without the use of oxygen. They don't require oxygen for production of energy. So let us know something more about lactobacilli. The lactobacilli is something which convert lactose, the sugar in the milk, into lactic acid. And this process is called fermentation. And this is how the yogurt is made from milk, with the help of the process fermentation. As a result, जब ये fermentation process होती है, the pH of milk decreases, causing coagulation of milk protein. तो pH is a measuring scale जो use किया जाता है for checking or calculating the acid content of any substance. ठीक है, तो basically जब भी fermentation process होती है with the help of lactobacilli, milk convert होता है yogurt में. और योगर्ट इज़ ए सब्सटेंस जो एसिडिक हो जाता है ड्यू टू लो पीएच. ठीक है, नाउ मिल्क प्रोटीन्स आर सेपरेटेड फ्रॉम अदर कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ मिल्क, जिसके वजह से कोएगुलेशन हो जाता है. इट्स मोर लाइक जैसे सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं, वो जमा हो जाते हैं और लिक्विड साइड में छूट जाता है. दिस इज़ वॉट हैपन्स वेन मिल्क चेंजेस इन टू योगर्ट. Yogurt as a specific sore test due to lactic acid, and the low pH destroys harmful microbes. So now use your brain power. First question, why do doctors advise you to have yogurt or buttermilk if you have indigestion or abdominal discomfort? Jab bhi aapko एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होता है, इंडाइजेशन होता है, खाना ठीक से आपको डाइजेस्ट नहीं हो रहा, उस वक्त पे डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब करते हैं कि हाँ आप योगर्ट या बटर मिल्क छाछ पी लो करके. ऐसा डॉक्टर्स क्यों कहते हैं? तो उसका एक सिंपल सा आंसर है,
Because yogurt has lactobacilli which helps releasing acidity of stomach. Acidity कम करने के लिए, comfort feel करने के लिए lactobacilli जो yogurt में है वो useful होता है. Second question, sometimes yogurt becomes bitter and froths up. Why does this happen? कभी कभी ऐसा होता है कि योगर्ट जो होता है उसके ऊपर झाग आ जाता है या उसका जो टेस्ट होता है वो बिटर कड़वा हो जाता है. ऐसा क्यों होता है? सो ड्यूरिंग द फर्मेंटेशन प्रोसेस द लैक्टोज प्रेजेंट इन इट इज कन्वर्टेड टू लैक्टिक एसिड अंडर द एम्बियंट एनवायरमेंटल कंडीशन. अच्छे कंडीशंस में लैक्टोज शुगर जो होती है इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू लैक्टिक एसिड. But if the fermentation is excess, then the more amount of lactic acid is produced and जिसकी वजह से yogurt turns bitter और जिसके लिए उसके ऊपर froth या झाग आ जाता है. Okay? Third one, which different milk products are obtained at home by fermentation of the cream from the milk? So answer is, we can prepare yogurt, dahi, that is similar kind of things. Then kefir, buttermilk, paneer, shrikhand, etc. Kefir is a different kind of substance. आपको यहाँ पे बाउल में जो थोड़ा सा coagulated एक सब्सटेंस दिखाई दे रहा है. येस, यू मस्ट यूज़ गूगल और समथिंग लाइक दैट टू नो मोर थिंग्स अबाउट केफिर. ठीक है, इट इज़ अ मिल्क प्रोडक्ट. देन पनीर और श्रीखंड तो हम लोग बनाते ही है. देर आर मेनी मोर प्रोडक्ट्स विच वी कैन प्रिपेयर विद द हेल्प ऑफ मिल्क. ठीक है, डू यू नो What is meant by probiotics? So, आपने कभी ये वर्ड सुना है probiotics? हाँ, आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है क्योंकि probiotic food के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट है. आपके साइड में एक पिक्चर, एक इमेज दिखाई दे रही है आप लोगों को जिसमें आप लोगों को बहुत सारे मिल्क प्रोडक्ट्स या probiotic प्रोडक्ट्स दिखाई दे रहे हैं और उनके यूजेस भी उसके नीचे लिखे हुए हैं. Yogurt and other foodstuffs that are popular nowadays, जिन्हें probiotic कहा जाता है, Useful microbes like lactobacilli are added to these eatables. Such eatables are healthy because they kill the harmful bacteria like Clostridium in the alimentary canal and help to improve our immune system. तो ठीक है, Clostridium के बारे में आप लोग पढ़ चुके हो पहले भी. ये एक harmful bacteria है और अगर हमें इसको remove करना है, इसको kill करना है, तो ये lactobacilli जो हमारे लिए useful bacteria है ये बहुत ज़्यादा काम में आता है. तो probiotic ये ऐसे substances foods हैं जिनके अंदर ये चीज़ें रहती है. So let's see uses of lactobacilli. Various milk products like yogurt, buttermilk, घी, चीज, श्रीखंड एट्सेट्रा कैन बी ऑब्टेन्ड बाय फर्मेंटेशन ऑफ मिल्क. एज वी हैव सीन अर्लियर, वी कैन प्रोड्यूस वेरियस मिल्क प्रोडक्ट्स विद द हेल्प ऑफ फर्मेंटेशन प्रोसेस एंड लैक्टोबैसिलाई. लैक्टोबैसिलाई फर्मेंटेशन इज़ यूजफुल फॉर लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ सिडार, कोकोआ, पिकल्स ऑफ वेजिटेबल्स एट्सेट्रा. नाउ एप्पल सिडार, You must be knowing about it. It is very much useful for the discomfort in stomach or like indigestion or acidity. So it is quite useful product. Now cocoa, which are basically seeds from which chocolates or coffee is made. And pickles of vegetables, हमें सबको पता है अचार. Yes, these are produced on a large scale with the help of lactobacilli fermentation. Third, lactobacilli and some other useful microbes taken together are used to treat abdominal discomfort. जब भी हमें abdominal discomfort होता है तो डॉक्टर हमें prescribe करते हैं yogurt या उसी से related कुछ products, मतलब intake करने के लिए, क्योंकि उसमें lactobacilli होता है. तो lactobacilli और उसी से related कुछ useful microbes होते हैं जो abdominal discomfort को treat करते हैं. Leave and fodder offered to domestic cattle, specially milk animals, means like cows, buffaloes, जो milk देते हैं, babies को birth देते हैं, उनकी health maintain करने के लिए जो उन्हें fodder, food, खाना दिया जाता है, which is fermented with the help of lactobacilli. The lactobacilli fermentation process is used to make wine and some types of bread. In the process of making bread, you can search on internet, you will get the actual information, the correct information about it. Moving ahead, हम लोग पढ़ेंगे अभी symbiotic bacteria rhizobium के बारे में.
ठीक है. सो टेक अ प्लांटलेट ऑफ फेन्यूग्रिक ग्राउंडनट और एनी अदर बीन एंड स्टरलाइज इट विथ 3-5% सोल्यूशन ऑफ हाइड्रोजन पेरोक्साइड. बेसिकली ये जो परसेंटेज होते हैं इसका मतलब होता है इन सॉल्यूशंस को डाइल्यूट किया जाता है वाटर के साथ. देन 70% सॉल्यूशन ऑफ इथाइल अल्कोहल फॉर 4-5 मिनट हमें उसको रखना है उन रूट्स को. हमें क्लीन रूट्स चाहिए ताकि हमें राइजोबियम रूट नोड्यूल्स के ऊपर जो रहेगा वो अच्छे से मिल जाए. ठीक है. सो हम लोगों ने गुड थिन सेक्शन लेना है ये जो रूट नोड्यूल है इसका. आप लोगों को जैसे डायग्राम में रेड कलर का डॉट बताया हुआ है बेसिकली वो रूट नोड्यूल के ऊपर राइजोबियम बैक्टीरिया को इंडिकेट करता है. ठीक है. नव हम लोगों ने ये जो थिन सेक्शन एक पतला वाला पीस निकाला है रूट नोड्यूल का उसे हम लोगों को सैफ्रानिन सॉल्यूशन के साथ क्या करना है मिक्स करना है. देन हमें ये जो स्टेन्ड सेक्शन है ये जो जिसके ऊपर कलर लगा हुआ है इस सेक्शन को थिन पार्ट को हम लोगों को ग्लास स्लाइड के ऊपर रखना है. फिर कवर इट विथ कवर स्लिप और ऑब्जर्व इट अंडर कंपाउंड माइक्रोस्कोप. आप लोगों को पिंकिश रॉड शेप माइक्रो ऑर्गेनिज्म दिखाई देगा एंड इट इज़ राइजोबियम. हमें ये भी देखना है कि रूट नोड्यूल्स लिगोमिनस प्लांट हम लोगों को मतलब लेना है जिसके ऊपर ये बैक्टीरिया हमें मिले अच्छे से. ठीक है. ना हम लोग पढ़ते हैं इस बैक्टीरिया के बारे में जिसका नाम है राइजोबियम. इट इज़ सिम्बायोटिक बैक्टीरिया. ना राइजोबिया लिविंग इन रूट नोड्यूल्स सप्लाई नाइट्रेट्स नाइट्राइट्स एंड अमीनो एसिड्स टू दैट प्लांट एंड इन एक्सचेंज गेट एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स फ्रॉम इट. मतलब ये अपने पास से नाइट्रेट नाइट्राइट्स अमीनो एसिड ये प्लांट को देता है और प्लांट के पास से एनर्जी खुद के लिए लेता है इन द फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स. मतलब प्लांट उसे मदद कर रहा है और इन रिटर्न वो प्लांट को मदद कर रहा है. सो सच अ म्यूचुअली बेनिफिशियल रिलेशनशिप इज कॉल्ड सिम्बायोसिस. इस म्यूचुअली बेनिफिशियल रिलेशनशिप को कहा जाता है सिम्बायोसिस. ओके. आप लोगों को याद रखना है ये टर्म सिम्बायोसिस. Rhizobia produce nitrogenous compounds from atmospheric nitrogen. However, for this process of nitrogen fixation, they need leguminous plants. Okay, कौन से leguminous plants होते हैं? Yes, beans, sweet pea, soybean. ये as a host जब रहेंगे तो ये nitrogen fixation process जो होती है इसके through ये exchange symbiosis अच्छे से होता है. Beans and pulses are rich in proteins and due to the nitrogenous compounds made available by rhizobia. तो ये rich in protein है इसके लिए ये rhizobia को nitrogenous compound मतलब लेके carbohydrates देते हैं and hence ये जो product हम लोग खाते हैं beans या grams वगैरह ये proteins में rich होते हैं because it is used nitrogen or the nitrogenous compounds are helpful for production of proteins. So after harvesting a leguminous crop, the leftover roots and other plant parts are deliberately dumped in farm soil to maintain its bacterial population. जब भी leguminous crop को लिया जाता है मतलब harvesting होता है उसके बाद ये जब भी groundnut से या bean से ये remove करने के बाद जो roots बचते हैं उन plants के उन्हें वापस soil में dump किया जाता है. और ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि उन roots के ऊपर होते हैं correct rhizobial bacteria and ये जो rhizobium है ये इनकी population या इनकी quantity soil में maintain रहे ताकि वो nitrogen fixation करते रहे और ये जो हमारे products है इनको protein rich बनाते रहे. ये हमारे लिए एक beneficial thing है जिसके लिए ये process किया जाता है. The use of rhizobium has helped to reduce the use of chemical fertilizers and thereby their adverse effects. And it has also helped to reduce expenses on fertilizers and thus works to the benefit of farmers. Of course, ये rhizobial bacteria की वजह से जो chemical fertilizers है उनका use कम हो गया है तो farmers के लिए ये काफ़ी beneficial thing हो गई है. Nowadays, seeds are coated with rhizobial solution or powder before sowing.
क्या किया जाता है, जो सीड्स लगाते हैं हम लोग उनको ना पहले से राइजोबियम या राइजोबियल बैक्टीरिया का पाउडर का कोटिंग लगाया जाता है. सो आफ्टर सोइंग राइजोबिया एंटर द प्लांटलेट एंड दिस इज कॉल्ड राइजोबियल इनोक्यूलेशन. तो जब भी ये प्लांट सीड से सीडलिंग बन जाता है या प्लांटलेट बन जाता है तभी ये जो पाउडर कोटेड जो राइजोबियम है ये उस प्लांटलेट में एंटर करते हैं. तो हमें बाय डिफॉल्ट जो प्लांट है उसके ऊपर राइजोबियम मिल जाते हैं एंड इस प्रोसेस को राइजोबियल इनोक्यूलेशन बोला जाता है. दिस एक्सपेरिमेंट हैज़ हेल्प्ड इन सप्लाई ऑफ नाइट्रोजन टू सीरियल्स एंड अदर क्रॉप्स बिसाइड लेग्यूमिनस क्रॉप्स. इस प्रोसेस के वजह से सिर्फ लेग्यूमिनस प्लांट से नहीं लेकिन बाकी के भी जो सीरियल से या अदर क्रॉप से उनमें भी नाइट्रोजन की क्वांटिटी उन्हें भी प्रोटीन रिच बनाने में ये यूजफुल हुए है. द नेक्स्ट टॉपिक इज स्टडी अबाउट यीस्ट एंड यीस्ट की स्टडी करने के लिए हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं. क्या करना है हमें, ब्रिंग एक्टिव ड्राई यीस्ट फ्रॉम द मार्केट, मिक्स अ स्पूनफुल ऑफ यीस्ट टू टू स्पूनफुल ऑफ शुगर विथ अ सफिशियंट क्वांटिटी ऑफ लुक वार्म वाटर इन अ बॉटल, देन फिक्स अ कलरलेस ट्रांसपेरेंट बलून ऑन द माउथ ऑफ दैट बॉटल. एक बॉटल जिसके अंदर हम लोगों ने शुगर और कुछ लुक वार्म वाटर और उसके अंदर ये ड्राई यीस्ट डालना है, थोड़ा सा प्रॉपरली मिक्स करना है, स्टर करना है. उसके बाद वो बॉटल ही उसके हेड के ऊपर हमें लगा देना है ट्रांसपेरेंट बलून. What changes do you observe after 10 minutes? कुछ टाइम के बाद, not exactly after 10 minute, but जैसे जैसे टाइम जाएगा वैसे वैसे वो जो बलून है वो ब्लो हो जाएगा. जी हाँ, तो वो बलून का साइज बढ़ता हुआ दिखाई देगा आपको. Now mix lime water with the gas accumulated in the balloon. वो जो बलून है उसके अंदर जो गैस जमा हुआ है उसे हम लोग लेते हैं गैस जार में और उसके अंदर अंदर हम लोग लाइम वाटर डालते हैं. तो जब हम लोग लाइम वाटर इंसर्ट करेंगे, कलेक्ट दैट लाइम वाटर इन अ बीकर और फिर उसे ऑब्जर्व करना है हम लोगों को. मैं आपको बता दूँ वो जो बलून है उसके अंदर जो गैस हमें मिलने वाला है दैट गैस विल बी कार्बन डाइऑक्साइड. और कार्बन डाइऑक्साइड को जब आप लाइम वाटर के साथ मिक्स करते हो तो जो सोल्यूशन होता है इट टर्न्स मिल्की, वो वाइट मिल्क की तरह हो जाता है. Then take a drop of solution from the bottle. अभी हमें वो जो bottle है जिसके अंदर हम लोगों ने spoonful of sugar and yeast रखा हुआ है उसमें से हम लोगों को एक drop क्या करना है, लेना है और उसे हम लोगों को glass slide के ऊपर रखना है, उसके ऊपर cover slip रखना है और compound microscope के नीचे उसे observe करना है. Then store the solution in the bottle carefully. फिर जब भी हम लोग ये देखेंगे ग्लास स्लाइड के ऊपर आप लोगों को क्या दिखाई देगा, वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे इमेज दिखाया हुआ है. एब्सोल्युटली, तो आप लोगों को दिखाई देंगी यीस्ट लेकिन बडिंग करते हुए यीस्ट. बडिंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन ऑफ यीस्ट जिसमें यीस्ट के ओरिजिनल पेरेंट सेल के ऊपर छोटे छोटे हेड्स या बर्ड्स तैयार हो जाते हैं. ठीक है, दीज आर न्यू डॉटर सेल्स ऑफ यीस्ट एंड दीज आर ऑब्टेन इन द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ, करेक्ट, ये प्रोसेस है जिसको हम लोग बोलते हैं बडिंग. ओके, नाउ दिस मेथड ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज कॉल्ड बडिंग. यीस्ट इज अ हेटरोट्रॉपिक फंगल माइक्रोब दैट ग्रोज ऑन कार्बन कंपाउंड्स. यू नो हेटरोट्रॉपिक, येस, दोज हु कैनॉट प्रिपेयर देयर ओन फूड. ओके, नाउ यीस्ट इज अ यूनिसेलुलर फंगस विथ 1500 डिफरेंट स्पीसीज इन एग्जिस्टेंस जिनके यूजेस हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं. द यीस्ट सेल इज अ यूकैरियोटिक टाइप ऑफ सेल. इन द अबोव एक्सपेरिमेंट यीस्ट ग्रोज एंड मल्टीप्लाइज वेरी क्विकली ड्यू टू द कार्बन कंपाउंड इन द शुगर सोल्यूशन. इन दिस प्रोसेस of obtaining nutrition, yeast cells convert the carbohydrates in that solution into alcohol and carbon dioxide. This process is called fermentation. Correct. तो जैसे lactobacilli की मदद से fermentation होता है वैसे yeast की मदद से fermentation होता है. और nutrition obtain करने के लिए yeast क्या करता है,
कार्बोहाइड्रेट्स को कन्वर्ट करता है इनटू अल्कोहल एंड कार्बन डाइऑक्साइड। इस प्रोसेस को फर्मेंटेशन बोलते हैं और प्रॉपर फर्मेंटेशन होने के बाद यीस्ट के यूज़ के बाद जो डव होता है, जो हम लोग बोलते हैं कि हम लोग आटा लेते हैं और गूंद के अगर उसको हम लोग फर्मेंट करते हैं अगर ब्रेड बनाने के लिए, तो वह कैसे ना मतलब ऊपर आ जाता है या स्वालन हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर ये फर्मेंटेशन प्रोसेस कंप्लीट होती है, जिसका एक इमेज मैंने आपके लिए यहाँ पे रखा हुआ है। एग्जैक्टली यीस्ट के यूजेस क्या है और कुछ और एंटीबायोटिक, कुछ हार्मफुल बैक्टीरियाज एंड वायरसेस, जिनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे हमारे इस लेसन के नेक्स्ट पार्ट में।